She's cool, she's composed, she's aggressive, she's positive. And the one thing you notice about Lovlina Borgohai, the first Olympic medalist from Assam, bronze medal winner after a terrific bout. She really represents all of India today, is the constant smile on her face. She has battled all odds to even make it to Tokyo, and she has made every second count and every punch matter. And today, Lovlina is really, really a symbol of achievement, pride, and confidence of a new generation of Indian sportspersons. We are so proud of her. We are so proud of every single member of the Indian contingent for the way they fought this time, for the determination that they have brought into every match and every bout. This Olympics has brought the whole country together with a sense of thrill and national pride. Here is the story of Lovlina, and the champion boxer joins me right after that. She's the kickboxer turned boxer who likes to keep it cool. Brought up in Baromukhiya village of Assam's Golaghat district, the home to the famous Kaziranga National Park, and under the care of parents who are immensely supportive of their children's sporting ambitions despite limited means, the ever-smiling boxer, Lovlina Borgohain, is the first woman from Assam to make the Olympic boxing cut and clinch a medal as well. Aaj main mera medal desh ke liye dedicate karna chahti hu. Deshvasi sabne mere liye bahut pray kiya, sabke wajah se mere Assam ke sabhi logon ne mere liye itna pray kiya aur sabke wajah se sabke prayer ke wajah se main medal le payi aur next ke liye main taiyari karungi. Lovlina rose from obscurity to create the biggest moment of her career. Her mother, Mamoni, underwent a kidney transplant last year. Lovlina visited her for a few days at the time and ended up testing positive for COVID-19, a day before she was to leave with the Olympic qualified group for a 52-day training trip to Europe. The 23-year-old from Assam who started her career as a Muay Thai practitioner has become only the third Indian boxer to ensure a podium finish at the showpiece after Vijender Singh in 2008 and MC Mary Kom in 2012. In Baromukhiya village in Golaghat district, preparations have begun to bring the champion home, and they are even laying out the road for the first time. ये तो ऊपर वाला का मर्जी है क्योंकि खेल का बात है मैदान पे कौन कितना पावरफुल है उनका तो ब्रॉन्ज में ही ओस्कर रुक गया तो क्या करेंगे वो ओलंपिक खेला है तो जरूर ये क्या है उसका तो हम लोग तो उसको तो स्वागत करेंगे जरूर. Lovlina has shown remarkable composure for a debutante at the sport's biggest extravaganza. She has beaten all odds to make India proud with her smile and unmatched aggression. बचपन से मेरा सपना रहा कि मैं ओलंपिक से देश के लिए मेडल लाऊं. मेहनत करते रहो, फिट रहो. ब्यूरो रिपोर्ट, रिपब्लिक टीवी. एंड लेडीज एंड जेंटलमैन, माय वेरी वेरी स्पेशल गेस्ट दिस इवनिंग, इट्स अ प्लेजर, अ प्रिविलेज. I feel so happy, so proud to be speaking to Lovlina Borgohain today. Lovlina has just won India its latest medal, a bronze medal at the Olympics. So first of all, many, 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 many congratulations from all of us across the country and everyone at Republic. Many congratulations, Lovlina. Many, many congratulations to you and your whole team. Thank you. Thank you so much. Lovlina, tell me, Moketukwa, we will... First question to you is, today's match, when I saw you entering the ring, jitiya tumi mane, when aap jab ring mein aa rahi thi, aap jab wahan pe match khelne jaati hain, aap jab fight karne jaati hain,
तब आप हमेशा स्माइल करके जाती है। वो स्माइल कोई लगता है कोई टेंशन नहीं है, कोई चिंता नहीं है। जब भी आप मैच के लिए आप बाहर निकलती हैं तो दूसरे जो बॉक्सर्स हैं उनमें टेंशन होता है, उनमें स्ट्रेस दिखता है, मगर जब लवलीना बोरगोहाई मैच खेलने जाती है और इतना बड़ा मैच, इतना इंपॉर्टेंट मैच, देयर इज अ बिग स्माइल ऑन योर फेस। टेल मी, वॉज देयर नो प्रेशर ऑन यू? इज देयर नो प्रेशर ऑन यू व्हेन यू गो टू प्ले बिग मैचेस? प्रेशर ना था कहने की? जब मैं मतलब इतने सालों से यही मतलब इतना प्रेशर लेके खेलती रही, मैंने सोचा कि ओलंपिक के लिए तो तैयारी कर रही थी, तो मैं अभी ये सोच रही थी कि अभी तो मुझे टेंशन बिल्कुल ही नहीं लेना है, एकदम फ्री ही खेलना है। अभी भी अगर टेंशन लूंगी तो मैं कब खेलूंगी कब? और इंडिया के सभी लोग मेरे लिए प्रे कर रहे हैं, हमारे आसाम के सभी लोग मेरे लिए प्रे कर रहे हैं, तो मुझे डरना तो है ही नहीं, तो और एकदम स्ट्रेस फ्री ही खेलना है, मैं ये सोच के ही रिंग में उठती हूँ। আচ্ছা আজি আজি এটা আৰু এটা কথা সুধিব খুজিছোঁ কি আজি যেতিয়া এই ব্ৰঞ্জ মেডেল যেতিয়া আনাউন্স হ'ল আৰু তাৰ আগৰ মেটচটো যেতিয়া জাৰ্মানীক 16th ৰাউণ্ডত ইউ বিট জাৰ্মানী দেন ইউ ডিফিটেড টাইৱান ইন দ্য কোৱাৰ্টাৰ ফাইনেল, পুৰা এই অলিম্পিকৰ জাৰ্ণিটো কেনেকুৱা আছিল লাভলিনা তোমাৰ কাৰণে? পুৰা এই জাৰ্ণিটো, এই অলিম্পিক, প্ৰথম অলিম্পিক তোমাৰ কাৰণে পুরো এক্সপিরিয়েন্সটো কেনেকুৱা হল? মানে তোমার, তুমি যে এক্সপেক্ট করে সোমাইছিলা অলিম্পিকত, তুমি তোমার পুরো এক্সপিরিয়েন্সটো কেনেকুৱা হল, এইটোৰ বিষয়ে অলপ কোৱা। পুরো এক্সপিরিয়েন্সটো তো মই বহুত বেছি ভাল বুলি নকওঁ, ইতনা আচ্ছা নেই রহা, কিউকি মানে সিৰ্ফ গোল্ড মেডেল কে লিয়ে সোচ কে হি আই থি, জবসে মানে অলিম্পিক কে বারে মে সুনা হে, জবসে মানে অলিম্পিক কো আগে রখ কে মানে স্টার্ট কিয়া হে, মে বস ओलंपिक का गोल्ड मेडल ही सोचा है, और यहाँ आके मैं इतना कॉन्फिडेंट थी कि मैं गोल्ड मेडल ही लेके जाऊंगी। मैं गोल्ड मेडल नहीं ले पाई, मैं इंडिया को गोल्ड मेडल नहीं दिला पाई, इसके लिए मुझे बहुत ज्यादा खराब लगा। हाँ ये है कि मैं मेडल दिला पाई, इसके लिए मैं खुश भी हूँ, लेकिन मैं अपने गेम से सेटिस्फाई नहीं हूँ। লাভলিনা, আমিতো এইটো সাংঘাতিক, আমিতো এবসলিউটলি আমি সব কনফিডেন্ট কি ফিউচারত গৈ পেলাই তুমিতো গোল্ড মেডেল 100% পাবা, কারণ তোমার ইমান কেরিয়ার, পুরা কেরিয়ার তো তোমার আগত আছে। তোমার কি, তোমার কি ফিল হয় মানে কি গই পেলায় নেক্সট অলিম্পিকত গোল্ড মেডেলও পাবা? মূর্তু লাগে আর তোমার অ্যাটিটিউড চাই পেলায়। হ্যাঁ, আর আর প্যারিস অলিম্পিক্সত 100% তুমি গোল্ড মেডেল পাবা? হয় এতিয়ার পরে মই মাত্র এটাই রেইম থাকিব কি মোর এটাও যাতে উইক পয়েন্ট না থাকে, নেক্সট অলিম্পিকৰ কাৰণে মই ইমানে পারফেক্ট হৈ যাও যাতে মোক কোনো বিট কৰিব নোৱাৰে। 100% এইটো তো গ্যারেন্টিড। তুমি জানানে তোমার মানে গোলাঘাটত কনস্ট্রাকশন আরম্ভ হয়ে গেছে, বহুতে কইছে কি এটা রাস্তা বনাবো, আর দিস পুরো রাস্তাটো কনস্ট্রাক্ট করা গেছে টু ওয়েলকাম ইউ ব্যাক হোম। তো গোলাঘাটত, গুয়াহাটীত, অসমত, তোমার ঘরত সবে যদি এই প্রোগ্রামটো চাই আছে কিবা কব বিচারিবা নাকি সিহঁতক? এতিয়ালৈকে মই ইমান গম পোৱা নাছিলো, হ ৰোডটোৰ কথা গম পাওঁ যে এটা ৰাস্তা বনোৱা হৈছে। সবকে লগ কৰিবৰ কাৰণে বহুত এক্সাইটেড হৈ আছো অসমত যাবৰ কাৰণে, কাৰণ ইমান মানুহে মোৰ কাৰণে প্ৰে কৰিছে, ইমান মানে মই ছচিয়েল মিডিয়াত নাই কিন্তু মোৰ মা পাপাই কৈছে যে ইমান হাল্লা হৈছে অসমত, বহুত বেছি এক্সাইটেড সবকে লগ কৰিবৰ কাৰণে, সবকে লগ কৰি থেংক ইউ ক'বৰ কাৰণে মন গৈ আছে। আচ্ছা লাভলিনা, তোমাৰ তোমাৰ অলপ লাইফৰ মানে ষ্ট্ৰাগলৰ বিষয়ে অলপ কোৱা, চ' দেট যিমান য়াংষ্টাৰ্ছে প্ৰগ্ৰামটো চাই আছে নহয় সিহঁতে জানিব খুজিব কি তুমি কি ছেক্ৰিফাইচ কৰিছা, তোমাৰ কাৰণে মানে এইটোতো ইজি নাছিলে নহয়, এই তোমাৰ অলপ পাৰ্চনেল এক্সপিৰিয়েঞ্চ আৰু ষ্ট্ৰাগলৰ কিবা যদি আমাক কিবা ক'ব পাৰা। মানে চবে ভাবে কি ইট ইজ ভেৰি ইজি ইফ ইউ হেভ টেলেণ্ট, কিন্তু খালি টেলেণ্ট হ'লে নহয়, বাকী তোমাৰ ষ্ট্ৰাগলৰ বিষয়ে অলপ, অল আৰ ভিউৱাৰ্ছ উড লাইক টু ন' মোৰ এবাউট ইয়াৰ ষ্ট্ৰাগল। बहुत सारा स्ट्रगल स्टार्टिंग से ही मतलब देखने को मिला, जैसे बॉक्सिंग में आने के पहले से ही, पहले तो लड़की है बोल के ही बहुत लोग बहुत बात बोलते थे, कि गांव में ऐसा था कि लोग बोलते थे कि पिछले जन्म में मम्मी पापा ने कुछ मतलब
गलती किया होगा इसीलिए इस जन्म में लड़की पैदा हुई और लड़की कुछ नहीं कर सकते ऐसा सोचते थे। लेकिन मेरे मम्मी पापा मतलब लड़कियों से ही खुश थे, वो लोग हमें ऐसा सिखाते थे कि हमें कुछ करना ही है और हम लड़की ही कर सकते हैं, ये ऐसे मतलब सिखाते थे। मेरे मम्मी ने बहुत ज्यादा स्ट्रगल किया है, तो स्टार्टिंग से बॉक्सिंग में आने के बाद भी इतना स्ट्रगल कि घर से दूर रहना, पहले तो फैमिली से दूर रहना बहुत बड़ी बात है, और मैं कभी घर से दूर नहीं रहती थी, मतलब एक दिन के लिए भी नहीं रह पाती थी। और पहली बार जब मैंने कैंप में मिला, मैं जब नेशनल में मेडल लिया फिर कैंप में आई, तो मैं रोज रोती रहती थी, पूरा दिन रात बस मैं रोती रहती थी, मुझे घर का ही याद आते थे, क्योंकि मतलब जब हमेशा कोई साथ में रहते थे, जब कैंप में आने के बाद कोई साथ नहीं रहते थे, खुद को ही सब कुछ करना पड़ता था, खुद ही हर सिचुएशन को खुद हैंडल करना पड़ता था, इतना कॉन्फिडेंट नहीं था उस टाइम पे। तो उस टाइम पे ऐसे ऐसे सिचुएशन हुई, ऐसे ऐसे प्रॉब्लम आए इसको हैंडल करते करते, फिर घर से साल भर नहीं जा पाते थे, और कंपटीशन का स्ट्रेस तो अलग ही होता था, रोज ट्रेनिंग करने का मन ही होते में, फिर भी करना पड़ता था। अब बॉक्सिंग में पहले आपको इंटरेस्ट कैसे आया, आप बॉक्सिंग में आप कैसे, मतलब आपकी इंटरेस्ट कहाँ से आई? जो मैंने सुना है और जो पढ़ा है आपके बारे में कि आपने मार्शल आर्ट्स में सेल्फ डिफेंस के लिए उसके साथ आपने शुरुआत की, तो कब आपको लगा कि आप प्रोफेशनली बॉक्सिंग में आपको जाना चाहिए, वो इंस्पिरेशन कहाँ से आई, वो कैसे हुआ? पहले तो मतलब जब मैं मार्शल आर्ट ज्वाइन नहीं किया था, उससे पहले ही एक बार पापा ने मतलब मिठाई रैप करके लाए थे एक पेपर, उस पेपर में मोहम्मद अली का एक स्टोरी था, स्टोरी तो मुझे अभी पता नहीं है, लेकिन तब मुझे बॉक्सिंग के बारे में उसमें पता चला था, पापा ने वो पढ़ के सुनाया था, तो पहली बार बॉक्सिंग का तभी पता चला, और उसपे उससे मैं इंस्पायर हुई थी कि मुझे बॉक्सिंग करना है। और लेकिन हमारे उधर ऐसा कुछ था नहीं कि बॉक्सिंग में मैं आ पाऊं, क्योंकि बॉक्सिंग का ना सेंटर था ना कुछ भी नहीं था, लेकिन गुवाहाटी में सेंटर था, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया, वहां से पदुम गुरु सर गए थे मतलब बच्चे देखने के लिए, बॉक्सिंग के नहीं दूसरे इवेंट के बच्चे देखने, एथलेटिक्स के बच्चे देखने के लिए। फिर हमारे स्कूल के सर लोगों ने मुझे भेजा था सर के पास, और लोगों के वजह से मैं पहली बार बॉक्सिंग में आई, बॉक्सिंग में एंट्री की, तभी से बस बॉक्सिंग स्टार्ट हुआ। जब इंटरनेशनल लेवल पे आप ओलंपिक्स में आप खेलती हैं, तो एक बात आपने कहा था एसएमईज में, मैं पहले इसको एसएमईज में इसको मैं पढ़ के सुनाता हूँ कि भॉय असिले किंतु भॉय कुरिले मेडल न है, यानी कि डर था मगर डर होने से मेडल नहीं जीते जाते, ये सब लोग कोट कर रहे हैं आज, इसके बारे में जरा बताइए कि आपने क्या मीन किया था जब आपने कहा ये बात। हाँ, डर सबको लगता है क्योंकि इतने सालों का मेहनत है, इतना स्ट्रेस रहता है कि क्या होगा, जीतेंगे हारेंगे, हारेंगे तो क्या होगा, मतलब मेन तो सबको यही डर रहता है, अगर हार जाऊंगी तो क्या होगा। लेकिन उस टाइम पे ये सोचने से अच्छा मैं सोचती थी कि अभी डर के क्या फायदा, जो भी होगा तो होना ही है, तो उससे अच्छा मैं अपना 100% दूं, जितना भी ताकत है वो मैं सिर्फ रिंग में ही निकालूं, और इतना देशवासी मतलब हमारे लिए प्रे कर रहा है, तो बस डरना किस बात की, अभी तो खेलना है, बस कुछ भी हो जाए, चाहे हाथ ही क्यों ना टूट जाए, पैर ही क्यों ना टूट जाए, बस मार के ही आना है, बस ऐसे ही सोचती हूँ। बिल्कुल, अभी आपके सामने है एशियन वुमेन्स चैंपियनशिप 2017 में आपने ब्रॉन्ज, 2017 में प्रेसिडेंट्स कप, गोल्ड इंडियन ओपन में, उलान बटार कप, अभी ओलंपिक के में आपको ब्रॉन्ज मिला है, अगला आपका टारगेट क्या है, अगला नेक्स्ट टारगेट क्या है? नेक्स्ट मेन तो मेरा मेन एम है कि 3 ओलंपिक में मेरा गोल लेना मेरा मेन एम था, लेकिन इस ओलंपिक में मैं गोल नहीं ले पाई, इसके बाद मेन तो ओलंपिक ही होता है, लेकिन उसके बीच मुझे बहुत कंपटीशन है, जैसे एशियन गेम है, कॉमनवेल्थ गेम्स है, वर्ल्ड चैंपियनशिप है, इसके बाद नेक्स्ट वर्ल्ड चैंपियनशिप आने वाला है, मुझे वर्ल्ड चैंपियनशिप में अच्छा करना है, और मुझे खुद को इतना स्ट्रॉन्ग करना है कि मैं इतना स्ट्रॉन्ग हो जाऊं कि एक भी वीक पॉइंट ना रहे, इसके ऊपर मैं काम करूंगी अभी कि नेक्स्ट ओलंपिक में, पेरिस के ओलंपिक में मैं गोल्ड मेडल ही जीतूं। अच्छा, ये लास्ट क्वेश्चन, मुझे बोला गया कि आप अपने जो आपके कंपेटिटर्स हैं
उनके वीडियोस को, जो आपके ओपोनेंट्स हैं उनके वीडियोस को बहुत क्लोजली आप स्टडी करते हैं, आप नोटिस करते हैं, आप वीक पॉइंट्स भी देखते हैं, उनके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स देखते हैं, तो इसके बारे में ज़रा बताइए आप। और दूसरी बात, आपका कोई इंस्पिरेशन है? आपने मोहम्मद अली की बात ज़रूर कही, मगर वुमेंस बॉक्सिंग में कोई आपके लिए कोई इंस्पायरिंग रोल मॉडल है जिनको आपने फॉलो किया हो? हाँ, वीडियो का आपने बोला, वीडियो, हाँ वीडियो एनालाइज करती हूँ, क्योंकि बॉक्सर्स को जानने के लिए, अगर जिसके साथ मैंने पहले फाइट नहीं किया उसके उसका मतलब वीडियो देख के हम बहुत सारे से सीख मतलब समझ सकते हैं कि ये बॉक्सर कैसे खेलेंगे, तो उसके हिसाब से स्ट्रेटजी बनाते हैं, उसके साथ कैसे खेलना है, तो इसीलिए अच्छे से, और वो जो मैं प्लान बना के जाती हूँ आज तक मतलब ज्यादातर सक्सेस हुआ है, लेकिन आज का मैच वो सक्सेस नहीं हो पाया। वीडियो एनालाइज से बहुत फायदा होता है। और रोल मॉडल की बात किया, हाँ मेरी दी तो है ही, लेकिन मैं एक जो अभी प्रोफेशनल खेलता है एक बॉक्सर, वुमेन बॉक्सर क्लेरिसा शील्ड है, उसको मैं बहुत इंस्पायर हुई उनसे, उन्होंने 2 ओलंपिक गोल्ड मेडल लिया है और वो अभी प्रोफेशनल में है, और मैं भी चाहती हूँ कि मैं भी प्रोफेशनल खेलूँ, क्योंकि ओलंपिक मेडल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं प्रोफेशनल खेलने के लिए, लेकिन उससे पहले मेरे ओलंपिक है, 2024 का ओलंपिक भी है, नेक्स्ट में प्रोफेशनल में आऊँगी। अच्छा, एक लास्ट सवाल, जब भी आप रिंग में जा रही थी, जो मैंने कमेंट्री सुना था, जो ओलंपिक्स की कमेंट्री थी, उसमें कहा जाता है, और जो कि आपने जब स्पेशली आपके साथ जो जर्मन आपकी ओपोनेंट थी राउंड ऑफ 16 में, तो आप बहुत अग्रेसिव है, हर वक्त कमेंटेटर्स यही कह रहे थे, लवलीना बोरगोहेन इज वेरी अग्रेसिव, शी इज बीइंग वेरी अग्रेसिव, क्या आपको लगता है कि सिर्फ बॉक्सिंग में आप नहीं, मगर इंडियन स्पोर्ट्समैन जो हैं वो दे आर बिकमिंग मोर एग्रेसिव एंड मोर कंपेटिटिव एट द ग्लोबल लेवल, जब आप वहां पे ओलंपिक टीम, दूसरे है ना, जितने हमारे खिलाड़ी हैं हमको बहुत अच्छा लग रहा है इतने अच्छे कर रहे हैं, मगर क्या हमारे जो खिलाड़ी हैं वो अभी ज्यादा एग्रेसिव हो रहे हैं इन द रिंग, इन द फील्ड, आपको लग रहा है ऐसे? और आप भी इन अग्रेसिव इन अ गुड वे, मतलब कि इन अ कंपेटिटिव वे, अग्रेशन की कितनी जरूरत होती है? हाँ, बहुत ज्यादा जरूरत होता है, जैसे ट्रेनिंग में ऐसा होता है कि हम लोगों को जो हमने सीखा है उसको अप्लाई करना पड़ता है, लेकिन कॉम्पिटिशन होता है, इसमें जीतना ही होता है, हमारे बस माइंडसेट इतना रहता है कि कुछ भी हो जाए बस जीतना ही है, तो एग्रेशन आ ही जाता है, क्योंकि हर प्लेयर का यही रहता है कि जीतना ही है, जब हम सोचते हैं हमारे हमारे माइंड हमारे दिल ऐसा होना चाहिए कि स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, कि हम सोचते हैं हाँ विल पावर होना चाहिए, लेकिन माइंड भी ऐसे चलना चाहिए रिंग के ऊपर, तो एग्रेशन तो बहुत ही जरूरी है। Fantastic. Really enjoyed talking to you, Lavlina. So happy, so proud. Your family must be so proud. Ah, maa deta logot kotha hoise ne nai? Kotha hoise, basically kotha pati pa pa nai. Ghorot imman manhu bhir ase. Maa hata logot kotha pati pa karne pa nai. Sobbe kotha pati pa bisa ise mur logon. 2 minto karne kotha pati silo sake. Asake. Asake. Mugja homoi dila, hei karne thank you very much. Ha? Lock palm. Thank you. And many, many congratulations, Lavlina Borgohain. Many congratulations. Thank you. Thank you.